तो मेरे पास एक इन्फिनिक्स स्मार्ट 5 का फ़ोन आया है। ये मोबाइल पे दिक्कत है या इनका रिंगर नहीं बाज रहा है। तो मैंने खोल के देखा, यहाँ पे फिंगर आईसी के ऊपर और ये जो डिस्प्ले कनेक्टर होता है इनके ऊपर कोई टेक्नीशियन पहले ही काम किया था। इनका आईसी मैंने रिमूव कर दिया क्योंकि इनका जो आईसी होता है यहाँ पे रहता है, ये आईसी डैमेज हुआ था पहले ही। और मैंने टेस्ट करके देखा है, यहाँ पे एक कंपोनेंट मिसिंग है। जो कंपोनेंट एक सिग्नल का लाइन है, ये कंपोनेंट यहाँ पे सही से बैठाना पड़ेगा। तो मैंने पहले ये यहाँ पे जितना डैमेज हुआ है ये सेक्शन पहले क्लियर करते हैं, बाद में देखते हैं उनका ऑडियो बनते हैं कि नहीं बनते हैं। बाद में जो मदरबोर्ड में डिस्प्ले कनेक्टर है यहाँ से मैं ट्रैकिंग स्टार्ट करेंगे, तो देखते रहो। दोस्तों मेरे पास एक आईसी है स्टॉक पहले से, तो मैंने तो दोस्तों अभी आईसी को बैठा था क्योंकि मेरे पास सेम आईसी नहीं मिला है, तो मैंने एक दूसरा नंबर का आईसी यहाँ पे फिट करेंगे। फिट करके देखते हैं इनका ऑडियो बनता है क्या नहीं बनते है। मेरे पास अलग से नया वाला आईसी है ही नहीं। तो यहाँ पे मैं दूसरा वाला आईसी फिट करते हैं। ये Redmi 5A का आईसी है। ये आईसी से इनका सब पीस भी मैंने मार्केट में ढूंढा था, मिला नहीं है मेरे को। ऑनलाइन में मिल रहा है लेकिन बहुत ज़्यादा प्राइस है क्योंकि सब पीस में आईसी बैठा हुआ है। तो मैंने ये आईसी को दूसरा कोई आईसी से बाईपास करके ऑन करेंगे सर्किट को, देखते हैं ऑडियो बनते हैं कि नहीं बनते हैं। तो दोस्तों ये है Redmi 5A का आईसी है। सॉरी, ब्लोअर का हैंडल थोड़ा मोबाइल पर रख गया है। तो दोस्तों यहाँ पे एक कंपोनेंट भी मिसिंग था, तो मैंने थोड़ा वो कंपोनेंट एडजस्ट करके लेते हैं। वो कौन सा कंपोनेंट बैठेंगे यहाँ पे। यहाँ पे लगता है एक मिनट, एक सिग्नल इन होता है। सिग्नल का नाम थोड़ा देख लेते हैं। अदर सोल्यूशन स्पीकर। तो दोस्तों जो कंपोनेंट मिसिंग था वो कंपोनेंट भी मैंने फिट कर लेता है।
तो दोस्तों मैंने रिंगर आईसी लगा लिया है, वो सॉरी वो Redmi 5A का आईसी से काम नहीं हुआ है, तो मैंने Redmi Note 4 का जो ऑडियो आईसी है वही आईसी से बनाया है ये सर्किट। तो मैंने अभी साउंड चेक करके दिखाते हैं आपको। देखिए दोस्तों साउंड आ गया। तो थैंक यू दोस्तों, ऐसा वीडियो मिलने के लिए प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।